थोड़ी सी ठंडी जगह में गए, छींकें आने लगी। धूल मिट्टी वाली जगह में गए, खांसी आने लगी। थोड़ा सा वेदर चेंज हुआ, बुखार आ गया, सर्दी लग गई, वायरल हो गया। ये क्या है? ये है आपकी बॉडी की लो इम्यूनिटी। अगर आप चाहते हो कि इन सब चीज़ों से आप दूर रहो तो अपने खाने पीने का ख्याल रखो, अपनी बॉडी इम्यूनिटी का ख्याल रखो। अगर सपोज दिक्कत है तो थोड़ा बहुत मुंह कवर करके जाने में भी कोई दिक्कत नहीं है, आप खुद को बचाओगे एलर्जन से। लेकिन इन एलर्जन से हमेशा बचे रहने के लिए सिर्फ मास्क, सिर्फ मुंह पे कपड़ा ज़रूरी नहीं है। अच्छा खान पान, शरीर का ध्यान रखना, अच्छी एक्सरसाइज करना, अच्छे से सोना, ये ज़रूरी है।